कराएंगे सर। उसको थोड़ा नीचे ले जा, घुमाते रहता नीचे ले आ, एक जगह मत रख। टच करा एक जगह में क्या ना भाई टच करा अबे फिर टूट जाएगा यार, अभी तोड़ा है। देख कैसे करते फैशन कहते हो? इसको ऐसे टच करना है और थोड़ा सा उठा देना है। टच ऐसा टच मत करके सटाइए नहीं साला, टच जस्ट मत देख लंगा आँख से, रात में सो नहीं पाएगा। ना नहीं सकते। धर्मेंद्र को तो धर्मेंद्र को अभी तेरे को पता नहीं चलेगा, रात में तो पूरे टाइम है ना, पूरा ओकर कौन कौन कर देते क्या नाम मतलब जानते पड़ी है एक टच करके टच कर लो, अच्छी एक जगह में गैप में ना